एक दिन एक भूखा कुत्ता शहर में भटक रहा था। रास्ते में उसे एक शहद की पिंडी दिखी। वो उसे खाने लगा, लेकिन वो क्या, वो मधुमक्खियों का छत्ता था। अचानक मधुमक्खियों का झुंड उसके पीछे पड़ गया और उन्होंने उसे बुरी तरह काट लिया। कुत्ता दर्द से कराहने लगा। उसी वक्त एक आदमी वहां आया और तुरंत मदद के लिए कॉल किया। कुछ ही देर में एक डॉक्टर वहां पहुंचा और कुत्ते का इलाज शुरू किया। कुछ समय बाद कुत्ता बिल्कुल ठीक हो गया। अब वो कुत्ता और डॉक्टर दोनों बहुत खुश हैं। तो दोस्तों, इस मासूम कुत्ते और दयालु डॉक्टर के लिए एक लाइक और सब्सक्राइब तो बनता है ना।